ये लोगों भाई, ये सारे राइडर्स है, कम से कम 10-15 लोगों का ग्रुप है। एक से एक बाइक है कसम से। S1000 RR हायाबुसा हर चीज़। हाँ भाई, हाँ ओहो कैसा लगा राइड करके? मस्त भाई, बैटरी बदल लो। बदल बदले इसके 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 गोप्रो की बैटरी ख़त्म हो गई रास्ते में, पता नहीं कब। तो भाई अभी राजेश आ रहा है बस। मैं, पवन और राजेश फ़ोटो वोटो सब मिलेंगे आपको भाई। तगड़ा सीन है, अभी वीडियो शूट करिए, सब देखने को मिलेंगे आपको। तो चलो कुछ अभी वेट करते हैं भाई, लंबा राइड है, खाया भी नहीं कुछ खा के फिर आपको कॉल क्या कहते हैं प्रॉपर दिखाते हैं कॉल कैसे करेंगे। सॉरी गाइस, बाय।